गाइस, स्वागत करते हैं हमारा टेक 369 ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम लेके आ चुके हैं और एक नया वीडियो होगा JBL Flip Essential IPX7 वाटरप्रूफ 16 वाट ब्लूटूथ स्पीकर के अनबॉक्सिंग के बारे में। ठीक है दोस्तों, चलिए उसको पहले ओपन करते हैं और उसको डिटेल्स को जानते हैं और उसके बाद हम लोग टेस्टिंग करके देखेंगे कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। अच्छा, ये है बिल 3999 का। और अब आ चुका है हमारा JBL Flip Essential IPX7 वाटरप्रूफ 16 वाट ब्लूटूथ स्पीकर। इसका प्राइस जो दिया है बॉक्स के अंदर वो है 9000, मतलब 8999 रुपीज़ का। तो चलिए इसके बॉक्स के अंदर क्या क्या है देखना है मेरे को पहले। इस साइड से ये खुलता है, ओके। फ्लिप एसेंशियल, इसका अंदर है क्या देखते हैं पहले। कुछ तो दिया हुआ है। अच्छा, मैनुअल बुक है ये, ठीक है। ओ मतलब ये एकदम चिट से परमानेंट इसको हटा दिया गया, ठीक है। ये है मैनुअल बुक, इसको तो खुलने का कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। इसको इधर ही रख देते हैं वापस से, इसका तो कोई काम ही नहीं। जहाँ का चीज़ वहीं घुसड़ देते हैं इसको। दिया गया है ना ब्रो, इस बॉक्स के अंदर है एक JBL Flip Essential माइक्रो USB केबल, मतलब ये है, ठीक है। ये है एक माइक्रो USB केबल और इसके साथ जो है कोई स्टार्टअप गाइड दिया है और सेफ्टी सीट और उसके साथ वारंटी दिया गया है। मतलब इसके अंदर जो मैंने मैनुअल बुक निकाला था उसके अंदर होगा शायद, ठीक है। और इसका जो मॉडल नेम है वो है Flip Essential IPX वाटरप्रूफ है, ठीक है। और ये इसका जो पावर आउटपुट है वो 16 वाट का है। इसका जो बैटरी लाइफ के बारे में बता दो, ये कंपनी की तरफ से ये बोला गया है कि 10 आवर तो चलेगा ही चलेगा। और इसका जो चार्जिंग टाइम है वो 3.5 घंटा से मतलब 4 घंटा तक लगभग है देना है, ठीक है। मतलब 3.5 घंटा है या 4 घंटा दे सकते हो आप चार्ज इसके। और इसका जो ब्लूटूथ वर्जन है 4.1 का है। वायरलेस जो रेंज है इसका वो है 1 मीटर का, ठीक है। वायरलेस म्यूजिक स्ट्रीमिंग है, ब्लूटूथ है तो है ही, ठीक है। ये उसके साथ वाटरप्रूफ भी है, मैं तो पहले ही बोल चुका हूँ। और इसका जो डुअल एक्सटर्नल पैसिव बेस रेडिएटर है बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। ड्यूरेबल फैब्रिक मटेरियल भी है इसके अंदर, ठीक है। तो अभी जो है इसको मैं खुल के आपको बताता हूँ। और उससे पहले इसका जो बैटरी दिया गया है ना, बैटरी है 3000 mAh का है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो 3000 mAh ही 10 आवर तक आपको बैकअप देता रहेगा। और डुअल स्टूडियो चैनल है इसका और 3.5 आवर्स मतलब चार्जिंग टाइम है। 4 घंटा दे सकते हो आप, 4 घंटे सही रहेगा, ठीक है। और इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बोल के इसको अभी ओपन करके और इसका जो साउंड क्वालिटी है वो चेक करने वाले हैं, ठीक है। ये देखो गाइस, इधर है USB चार्जर पोर्ट है इधर, और AUX केबल है इसके अंदर शायद, हाँ। ऑक्स केबल और चार्जर पोर्ट इधर ही दिया गया, ठीक है। ये है ऑक्स केबल के लिए और ये है मतलब चार्जर के लिए, ठीक है। ये ऑन हो चुका है। ये जो है ये है बेस के लिए, ठीक है। बेस रेडिएटर है ये, ठीक है। और अभी इसको कनेक्ट करने के बाद साउंड टेस्टिंग होगा। ये मतलब ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रहा हूँ, अभी कनेक्ट हो गया है ब्लूटूथ से।
अभी साउंड टेस्टिंग होने वाला है इसका। तो साउंड के लिए मेरे को यूट्यूब के अंदर जाना पड़ेगा, यूट्यूब से एक सॉन्ग प्ले कराना पड़ेगा। NCS इसका जो साउंड क्वालिटी है आप लोग चेक कर सकते हैं। मतलब गाइज मेरे को ये तो बहुत ही फाड़ू लगा है। मतलब इसका जो साउंड क्वालिटी है ना एकदम मतलब लाइक JBL तो JBL है, रियल लाइफ JBL का फीलिंग्स दे रहा है, ठीक है। छोटा बड़ा का बड़ा धमाका वैसा ही इसका साउंड क्वालिटी लगा मेरे को, ठीक है। तो बहुत ही फाड़ू है इसका साउंड और बहुत ही अच्छा लगा मेरे को इसका साउंड क्वालिटी। गाइज वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और कमेंट करके बताओ। और जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो, ऐसा नया नया वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। फिर मिलते हैं कोई दूसरा वीडियो लेके, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।